Preview. एबे पाणीपाग केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली पुणी थे सृष्टि है लघुचाप आसंता काली अगस्ट 2 जाए प्रबल वर्षा संभावना बंगोपसागर पुणी सृष्टि है लघुचाप क्षेत्र यह लघुचाप क्षेत्र आज उत्तर ओडिशा पार्श्ववर्ती दक्षिण गांगे पश्चिम उपत्यकार सृष्टि होती भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग ट्वीट कर सूचना प्रदान कराई यार प्रभाव में आसंता काली प्रबल वर्षा संभावना रही एथिपाई केतोटी जिला को अलर्ट जारी कराई तेबे केउं जिला को अलर्ट जारी कराई से नहीं संपूर्ण अपडेट जानिबा किंतु ता पूर्व वीडियो लाइक कर दिंतु सांग मान को बहु मत शेयर करूँ आपड़ जब आम चैनल को प्रथम थर आम चैनल को एवं ही सब्सक्राइब कर पाखर थी बेल आइकन क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ जहाँफल जब भी जेकोसी लेटेस्ट न्यूज अपडेट कले आपने सर्वप्रथम नोटिफिकेशन जरिए पाइपर तेज आसन जाना आज संपूर्ण खबर पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार सक्रिय घूर्णिबलय प्रभाव में आज उत्तर ओडिशा पार्श्ववर्ती दक्षिण गंगीय पश्चिम उपत्यका अंचल में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होती घूर्णिबलयटी वायुमंडल 5.8 किमी जाए व्यापी यह प्रभाव में राज्य में 5 दिन जाए प्रबल वर्षा होबार संभावना रही यार प्रभाव में आसंता 24 घंटा पर्यंत राज्य में मयूरभंज जाजपुर बलांगीर और बरगढ़ में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही यह जिला ऑरेंज वार्निंग जारी कराई केउंझर सुंदरगढ़ देवगढ़ बालेश्वर भद्रक अनुगुल ढेंकानाल नुआपड़ा केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर झारसुगुड़ा संबलपुर सोनपुर बौद्ध कलाहांडी और नवरंगपुर जिले में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही और यह जिला येलो वार्निंग जारी कराई परवर्ती 24 घंटा अर्थात जुलाई 31 सुधा राज्यर केन्द्रापड़ा ढेंकानाल और जगतसिंहपुर में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही यह जिला ऑरेंज वार्निंग जारी कर पाणीपाग केन्द्र तेज काली अगस्ट 2 तारिख जाए अधिकांश अंचल में प्रबल वर्षा हो बोली सतर्क सूचना जारी कर पाणीपाग केन्द्र उत्तर ओडिशा और संलग्न उत्तर बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि होती प्रभाव में 4 तारिख जाए सारा राज्य में वर्षे बोली भारतीय पाणीपाग विभाग कही 1 और 2 तारिख में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे संबलपुर देवगढ़ बौद्ध कंधमाल बरगढ़ ढेंकानाल और अनुगुल विभिन्न स्थान में 150 मिमी अधिक वर्षा होबार संभावना रही किसी स्थान में 200 मिमी अधिक वर्षा हो पारे पाणीपाग विशेषज्ञ एभली आकलन कर 3 तारिख जाए राज्य में वर्षा हो बोली आईएमडी कही रविवार केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर और ढेंकानाल में गोटे 2 स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा ऑरेंज वार्निंग जारी कराई यह बाद उपकूल और आभ्यंतरीण ओडिशा रे प्रबल वर्षा होबार संभावना रही 31, 1 और 2 तारिख में उपकूल और पश्चिम ओडिशा विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना रही भारतीय पाणीपाग केन्द्र कहते पाणीपाग टेक्निक खबर जानापी आम चैनल सहित सब जोड़ी रुहतु आम चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखर थी बेल आइकन क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ।